तुलसी और अदरक, थोड़ा सा 1-2 काली मिर्च डाल दी और 1-2 लौंग, इससे भी बहुत अच्छा हो जाता है इसका टेस्ट भी। और सर्दी जुकाम कफ कोल्ड के लिए अक्सर लोगों के गले ख़राब है, दिल्ली वालों के लिए तो ये परम औषधि है। जो है ये हनी थोड़ा मिला लिया करें और इसको फिर पी लिया करें। पीने से ना गला एकदम खुल जाता है, टनाटन, गला अंदर तक पूरा क्लीन हो गया है।